हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे साथ हैं मिसेस नंदा दीक्षित जी। जी आंटी, आपकी एज क्या है? नमस्कार, मुझे 61। क्या परेशानी थी आपको? यहाँ पेन होता था, गर्दन में पेन होता था और पूरा जकड़ गया था। यहाँ पूरा हाथ में कंधे दर्द में, आता था? हाँ। हाथ में दर्द आता था। कब से आ रहा था ये पेन आपको? ये पूरा करीब 1 महीना। ठीक है, यहाँ पे आपका ट्रीटमेंट हुआ है, अब कैसी है परेशानी, कैसा बोलते हैं? बहुत मुझे अच्छा लगा, बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ, बहुत जल्दी रिकवर हुई हूँ। पेन पूरा रुक गया है और यहाँ का मुझे वातावरण भी बहुत अच्छा लगा, एकदम पारिवारिक वातावरण, और सभी पूरा स्टाफ भी बहुत अच्छा है और ट्रीटमेंट बहुत ही अच्छी लगी मुझे यहाँ की, बहुत पसंद आई। यहाँ का कैसे पता चला था आपको? परिचितों ने बताया था मेरे, जो यहाँ से करवा भी चुके थे। हाँ। ऐसे 2-3 लोगों ने मुझे बताया था ठीक है। कि यहाँ की ट्रीटमेंट बहुत अच्छी है, तो एक बार तो नाम सुना था बहुत, तो इसलिए फिर मैं तो अच्छा, जैसा आपने नाम सुना था वैसा आपको? बिल्कुल उससे कहीं अधिक पाया। मुझे अच्छा। बहुत अच्छा लगा, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। ठीक है। वातावरण भी अच्छा लगा, ट्रीटमेंट भी बहुत अच्छे देते हैं और पर्सनली ध्यान देते हैं हर पेशेंट की तरफ। ओके, आप संतुष्ट हैं? जी बिल्कुल। ओके, थैंक यू।